ନମସ୍କାର। ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ସମ୍ପର୍କିତ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ହେଲ୍ଥ ଲାଇନ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି, ମୁଁ ଦେବାଶିଷ ବେହେରା। ଆଜି ହେଲ୍ଥ ଲାଇନ୍ର ବିଷୟବସ୍ତୁ ଅଛି ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁ। ଯେଉଁ ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମଗ୍ର ରାଜ୍ୟରେ ଧୀରେ ଧୀରେ ତା'ର କାୟା ବିସ୍ତାର କରୁଛି, ଏବଂ କାହିଁକି ଏଭଳି ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁ ଗୋଟେ ଆକ୍ରାନ୍ତ ସମଗ୍ର ଓଡ଼ିଶାରେ ଦେଖାଦେଇଛି, ତାକୁ ନେଇ ଆଜି ଆମେ ଆମର ଯେଉଁ ବିଶେଷଜ୍ଞ ଡାକ୍ତର ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଆମ ସହିତ ଷ୍ଟୁଡ଼ିଓରେ ଅଛନ୍ତି ଡକ୍ଟର ଲଳିତ କିଶୋର ନାୟକ ଅଛନ୍ତି, ଯିଏ ଅଛନ୍ତି ମେଡ଼ିସିନ୍ ସ୍ପେଶାଲିଷ୍ଟ। ସାର୍ ନମସ୍କାର, ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ସ୍ୱାଗତ। ପ୍ରଥମେ ଆମେ ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁବା ସାର୍ଙ୍କଠାରୁ, ତା ପୂର୍ବରୁ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ଆପଣମାନେ ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ସିଧାସଳଖ ଆମ ସହିତ ଉପସ୍ଥିତ ଥିବା ଡକ୍ଟରଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିପାରିବେ, ଏବଂ ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁ ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ ତଥ୍ୟ ଡାକ୍ତରଙ୍କଠାରୁ ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁଲେ ଆପଣ ଆମର ଫୋନ୍ ନମ୍ବରରେ ଯୋଗାଯୋଗ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବେ ଏବଂ ଡକ୍ଟରଙ୍କ ସହିତ କଥା ହୋଇପାରିବେ। ଆମ ଯୋଗାଯୋଗ ନମ୍ବର ହେଲା 0674666442। ଏବେ ଆମେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ଯିବା। ସାର୍, ଏଇ ଯେଉଁ ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖାଦେଇଛି ଓଡ଼ିଶାରେ, ଏ ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି କ'ଣ? ଏଇଟା ଗୋଟେ ସଂକ୍ରାମକ ରୋଗ ନା ଏଇଟା ଅନ୍ୟ କ'ଣ ଦିଗ ଅଛି? ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗୋଟେ ସଂକ୍ରାମକ ରୋଗ, ଏଇଟା ଭୂତାଣୁ ଜନିତ ରୋଗ, ଗୋଟେ ଭାଇରସ୍ ଜନିତ ରୋଗ, ଘୁଷୁରୀମାନଙ୍କ ଦେହରେ ୟୁଜୁଆଲି ବ୍ୟାପିଥାଏ, ଆଉ ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟାଲି ବାଇ ଚାନ୍ସ ମଣିଷ ଦେହକୁ ଚାଲି ଆସିପାରେ। ଯେଉଁମାନେ ଘୁଷୁରୀ ପାଳନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ, ସେମାନେ ବି ତାଙ୍କ ଘୁଷୁରୀ କଣ୍ଟାକ୍ଟରେ ଆସନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ହେବାର ଚାନ୍ସ ଥାଏ ହୋଇଥାଏ। ଆଉ ଥରେ ବାଇ ଚାନ୍ସ ମଣିଷକୁ ଆସିଗଲେ ବହୁତ ଭୟଙ୍କର ସଂକ୍ରାମକ ହୋଇଯାଏ, ଫୁସ୍ଫୁସ୍ ଜନିତ ଫୁସ୍ଫୁସ୍କୁ ଚାଲିଯାଏ ସିଧା। ଆଉ ଫୁସ୍ଫୁସ୍ରୁ ଯଦି ସେ ଯିଏ ରୋଗୀ ତାକୁ ଯଦି ଆକ୍ରାନ୍ତ ହୁଏ, ଯଦି କାଶିବ, ତା କାଶ, କଫ, ଛିଙ୍କ, ଏଇଥିରେ ସେ ଯେଉଁ ଭୂତାଣୁ ସବୁ ଆସିକି ବାୟୁମଣ୍ଡଳରେ ବୁଲନ୍ତି, ଏବଂ ସେଇ ତାଙ୍କର ସଂସ୍ପର୍ଶରେ ଯେଉଁମାନେ ଆସିବେ ତାଙ୍କୁ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ହେବାର ଚାନ୍ସ ଅଛି। ଏଇଟା ବହୁତ ସଂକ୍ରାମକ ରୋଗ। ସାର୍, ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁ ହେବାର କାରଣ କ'ଣ? ଏଇ ଯେଉଁ ଭୂତାଣୁ ଯେଉଁଟା କହୁଛନ୍ତି ସଂକ୍ରାମକ ବା ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁ, ଆର ହେବାର କାରଣ କ'ଣ? ଏଇଟା କେଉଁ ଯେଉଁଟା କହିଲେ କି ଘୁଷୁରୀ ଏବଂ ପଶୁମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଏଇଟା ଆସୁଛି, ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି, ଏକ ସଂକ୍ରାମକ ରୋଗଟା ଆସୁଛି, ଏଇଟାର ଆର ଏଇ ସମୟରେ ଏଇଟା ଦେଖାଯାଏ ନା ଏଇଟା ସବୁ ସମୟରେ ଏଇ ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁଟା ଥାଏ? ଆକ୍ଚୁଆଲି ଘୁଷୁରୀଙ୍କ ଭିତରେ ପ୍ରାୟ ସବୁବେଳେ କିଛି କିଛି ନା କିଛି ଲାଗି ରହିଥାଏ। ଏଇଟା ଯେହେତୁ ଗୋଟେ ଭାଇରସ୍ ଜନିତ ରୋଗ, ଏହାର କୌଣସି ଆକ୍ଚୁଆଲି ସିଜନ୍ ନାହିଁ, ଯେମିତିକି ମ୍ୟାଲେରିଆ, ଡେଙ୍ଗୁ ସବୁ ପର୍ଟିକୁଲାର ସିଜନ୍ ଅଛି, ଏହାର ସେମିତି ନାହିଁ କିଛି ସିଜନ୍। କିନ୍ତୁ ପ୍ରତି ଭାଇରସ୍ ଡିଜିଜ୍ର ଗୋଟେ ସାଇକେଲ୍ ଥାଏ, କାହାର 3 ବର୍ଷ ଥରେ, 2 ବର୍ଷ ଥରେ ଏମିତି ହୁଏ। ବର୍ତ୍ତମାନ ସାର୍ ଯେମିତି ଦେଖାଯାଉଛି ଏବେ ଯେଉଁ 10-15 ଦିନ ହେବ ଯେଉଁଭଳି ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁ ଓଡ଼ିଶାରେ ଦେଖାଯାଉଛି, ତା ପୂର୍ବରୁ ତ ନଥିଲା, ତେବେ ଏଇଟାକୁ ଆମେ କିଭଳି ଦେଖିବା? ଏଇଟା ସିଜନାଲ ଆସୁଛି ବୋଲି ଏଇଟା ଓଡ଼ିଶାରେ କେବଳ ନୁହେଁ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଥ୍ରୁ ଆଉଟ୍ ୱାର୍ଲଡ଼ ଦେଖିଛି, ଇଣ୍ଡିଆରେ ମଧ୍ୟ ସବୁଆଡ଼େ ଦେଖାଯାଇଛି। ଆମର ଲାଷ୍ଟ ଦେଖାଯାଇଥିଲା 2011ରେ, ଆଉ ତାପରେ ମୋଷ୍ଟ ଲାଇକ୍ଲି ଏଇଟା ଗୋଟେ ଭାଇରସ୍ ସାଇକେଲ୍, କୌଣସି କାରଣରୁ ସେ ଭାଇରସ୍ ତା ଘୁଷୁରୀମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ବଂଶ ବିସ୍ତାର କରିଛି, ଏବଂ ମଣିଷମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁମାନେ ତାଙ୍କ କଣ୍ଟାକ୍ଟରେ ଆସିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ କଣ୍ଟାକ୍ଟରେ ଆସିଲା ପରେ ଯାହାକୁ ହେଇଛି, ସେଇମାନେ ସପୋଜ୍ ମାନେ ସୋସାଇଟିକୁ ଆସିଛନ୍ତି, ବୁଲାଚଲା କରିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ଦେହରୁ ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ଆସିଛି ସେମାନଙ୍କଠୁ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଡେଇଁଛି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଯେହେତୁ ଭାଇରାଲ୍ ଡିଜିଜ୍ କହିଲି ମୁଁ, ଗୋଟେ ସାଇକେଲ୍ ଥାଏ, ସେ ସାଇକେଲ୍ ଅନୁସାରେ ଏଇଟା 2017ରେ ହେଇଯାଇଛି। ସାର୍, ଯଦି ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁ ଜଣଙ୍କୁ ଆଫେକ୍ଟ କରୁଛି, ଆମେ ଜାଣିବା କି ତା'ର କ'ଣ କ'ଣ ସବୁ ଲକ୍ଷଣ ଗୋଟେ ଜଣେ ଜାଣିବ ଯେ କି ମୋତେ ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁ ହେଇଛି ବୋଲି? ଆକ୍ଚୁଆଲି ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁଟା କିଛି ନୁହେଁ, ଗୋଟେ ଇନଫ୍ଲୁଏଞ୍ଜା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ଇନଫ୍ଲୁଏଞ୍ଜା ଭାଇରସ୍, ସାଧାରଣ ଇନଫ୍ଲୁଏଞ୍ଜା, ଯେମିତି ଗୋଟେ ଇନଫ୍ଲୁଏଞ୍ଜା ସ୍ପେଶାଲ ଇନଫ୍ଲୁଏଞ୍ଜା ଏଇଟା। ତେଣୁ ଇନଫ୍ଲୁଏଞ୍ଜାର ଯେଉଁ ଲକ୍ଷଣ ସୁଯୋଗ ଫ୍ଲୁ ବୋଲି ଆମେ କହୁଁ, ଆଜ୍ଞା, ସେ ତା'ର ଲକ୍ଷଣ ଯାହା, ନାକରୁ ପାଣି ଗଡ଼ିବା, ମୁଣ୍ଡ ବିନ୍ଧିବା, ଜ୍ୱର ହେବା, ତଣ୍ଟି ଦରଜ ହେବା, କାଶ ହେବା, ଏଗୁଡ଼ା ସବୁ ତା'ର ପ୍ରାଥମିକ ଲକ୍ଷଣ। ଜଷ୍ଟ କୋଲ୍ଡ, ଯାହାକୁ ଆମେ ସାଧାରଣତଃ ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ଜ୍ୱର କହୁ, ସେମିତି ଆରମ୍ଭ ହୁଏ। କିନ୍ତୁ ଏହାର ବିଶେଷତ୍ୱ ଏଇଟା ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁର, ଯେ ଅର୍ଡ଼ିନାରୀ ଫ୍ଲୁ ୟୁଜୁଆଲି 2-3 ଦିନରେ ଭଲ ହୋଇଯିବ, ଏଥିରେ ସିରିୟସ୍ ହୁଏନି, ଭୟଙ୍କର ହୁଏନି। କିନ୍ତୁ ଇଏ କ'ଣ କରେ, ଜ୍ୱରଟା ସବୁବେଳେ 100 ଉପରେ ରହିବ, କାଶ ଟେମ୍ପରେଚର୍ ବି ରହିବ, ଜ୍ୱର ରହିବ 100 ଉପରେ ପ୍ରାୟ ରହିବ ସବୁବେଳେ, ଆଉ କାଶ ଲାଗି ରହିବ, ମୁଣ୍ଡ ଭୟଙ୍କର ବିନ୍ଧିବ, ଆଉ ସବୁଠୁ ବଡ଼ କଥା ହେଲା ଗୋଟେ ଫ୍ୟାଟିକ୍ ବା କ୍ଲାନ୍ତ ଭାବ ଆସିବ, ବହୁତ ମାନେ ଅନ୍ୟୁଜୁଆଲ୍ ଫ୍ୟାଟିକ୍ ଯାହାକୁ କହନ୍ତି, ରୋଗୀ ଏତେ ଥକିଯିବ ଯେ ସେ 20-25 ହାତ ଚାଲି ପାରିବନି, ଦୁର୍ବଳ ହଁ, ଏଇଟା ଗୋଟେ ପ୍ରଧାନ ଲକ୍ଷଣ। ଏସବୁ ଗୁଡ଼ିକ ହେଲେ ଆମେ ସାଧାରଣ ଇନଫ୍ଲୁଏଞ୍ଜା ସହିତ ଆମେ ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁ ମଧ୍ୟ ଭାବିବା ଉଚିତ। ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ ସାଧାରଣ, ଯେହେତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସାର୍ ବର୍ଷା ଦିନ ଅଛି, ସାଧାରଣତଃ ଲୋକଙ୍କୁ ଥଣ୍ଡା ହେଉଛି, କାଶ ହେଉଛି ବା ଜ୍ୱର ବି ହେଉଛି, ଏ କ୍ଷେତ୍ରରେ ସ୍ୱାଇନ୍ ଫ୍ଲୁ ହେବାର ସମ୍ଭାବନା ଅଛି କି? ଡେଫିନେଟ୍ଲି ଅଛି, କାହିଁକି
ना यूजुअली बर्षा दिन कौन हुए आमर जो वाटर ड्रॉपलेट सब वायुमंडल घुसी बुलुए तेनाली जहाँ मुझे कहली गोटे श्वासजनित रोग जदि क्या है बैचान्स से काशिला कफ होगा तार जो भाइरस पार्टिकल सब कौन करते ना से वायुमंडल धूलिकणा और बर्षा ए जो जलकणा भितर बहुत दिन रहा स्पेशली बर्षा दिन पाए प्राय तीन चार दिन रहा उड़ी बुले तार भितर जी संस्पर्श आसवे निश्चय हो भावर किसी नहीं क्योंकि जो वायुमंडल रहा दु तीन दिन खंडे तेनाली कौन गोटे कम्युनिटी कई जन को से कम्युनिटी जी आसला हबार आशंका बहुत आशंका बहुत सर ये जो स्वाइन फ्लू जो आशंका सृष्टि बर्तमान किसी लोक मृत्युवरण भी कले ओडा देश में मृत्युवरण कले जो स्वाइन फ्लू अफेक्ट कौ मान करो श्रेणी लोक मान अधिका कर स्वाइन फ्लू तो साधारण समस्त होपे कि बेसी जो वल्नरेबल आट्रिक्स कहान जहाँ देहरे बे इम्यूनिटी कम थाए यूजुअली जो मैंने पांच वर्ष रु कम बयस पिला पचास वर्ष रु ऊर्ध वयस्क लोक डायबिटिस रोगी हार्ट रोगी आजमा रोगी फुसफुस जनित कौन रोग जहाँ अच्छी जहाँ किडनी समस्या अच्छी जो मैंने सब एच आई भी एड्स द्वारा आक्रांत यूटा मानते कौन रोगी संस्पर्श आसवे हबार संभावना बहुत बेस जेहतु तक इम्यूनिटी कम थाए इम्यूनिटी इमेच्योर होने महिला क्षेत्र गर्भवती महिला जो रक्तहीनता अच्छी हमारे चान्स बहुत बेस बहुत चान्स बेस अच्छी निश्चिंत भाव में गर्भवती महिला मैंने भी सचेतन हाबक पड़ो छोट पिला जो मान बयस पांच वर्ष रु कम ए पचास वर्ष रु एभव जो मैंने अच्छा वयस्क लोक मैंने चान्सेस अधिका ता सहित जो लोक मानक विभिन्न प्रकार रोग संक्रामक रोग से आसवर संभावना अच्छी सर स्वाइन फ्लू हाँपी गोटे बहुत लोग सचेतन भी नहांती जापार ना विशेष भाव में मेडिकल हूँ कि गोटे रेलवे स्टेशन हो कि बस स्टैंड हो जो भाव आम सचेतन होता से कि भाव स्वाइन फ्लू आक्रांत काले अफेक्ट करिवो सेति पे हम कोन सचेतन होवा को एटा गोटा इम्पोर्टेन्ट दिग प्रधान दिग तेणु आम तो जानू क्या स्वाइन फ्लू हुई साधारण लक्षण तो थंडा भाई आरंभ हम ना तेणु गोटे क्राउड भितर कि गोटे ट्रेन में कि गोटे कम्युनिटी सेन्टर में बेस गहली क्या पारि था तेणु आम निजक जाने जे वर्तमान ये सीजन में ये आम एरिया स्वाइन फ्लू व्यापी तेणु आम निश्चय निजी को सावधान रखा केत सतर्कतामूलक पदक्षेप ग्रहण कले आम प्राय दूर रखिपर जथा कमी ना फास्ट प्रथम कथा हूँ क्राउड को कौन से गहली भितर को जो बड़े स्वाइन फ्लू लगे रही गहली ट्रेन जत दूर संभव निजी को अति दरकार ना जावा जदि जा तार देखा कि जो काशुची कौन तार यूजुअली ये जो काशी जो भूताण सब जाती छ फुट मध्य सीम था छ फुट दूर को जापर तेनाली काशी वाले ठार् छ फुट दूर से रही मिनिमम आउ गोटे कथा जब ट्रेन में बसते हैं किए काशुच्च अति इम्पोर्टा जिस है चाहिए आप समय गोटे मस्क व्यवहार करते घर को आसला मात्र के सी यूजुअली हाथ को भल कर सफा कर क्लीनली पूरा कौन भल सोप्रे कि गोटे सानिटाइजर हाथ को क्लीयरली भले को वाश कर मोस्ट इम्पोर्टेंट आ गोटे हैंड वाश इज मोस्ट इम्पोर्टेंट आ गोटे जिनस नाक मुह ए सब को बेस छुईबन से जो पीरियड भितर भल्ला धुआधुई कसला मुह फुह पोछिके जागज कर गोटे कथा कौन हुए जो रोगी घर जन स्वाइन फ्लू हो बाहर को आसे पाखापाखी जाए से जो काशिला से काश जीवाणु सब भूताणु सब डोर नब कबाट टावेल बही ये सब चौबीस घंटा रही था तेणु से जहाँ घर स्वाइन फ्लू रोगी अच्छी कि कौट पाखे अच्छी से मास्क व्यवहार करेंगे जहाँ मुझे कहली सतर्कतामूलक पदक्षेप भल कर हाथ को सानिटाइजेसन में वाश करेंगे मुह नाक को छुईबे ना धोबे ना निश्चिंत भाव में ये गोटे बहुत बड़ सचेतनता कार्यक्रम यहाँ समस्ते पालन करवा दरकार कारण बर्तमान जो भाव में स्वाइन फ्लू को नहीं आम आतंकित हो डर मन भितर आसुचे कि भाव में आम ट्रेन यात्रा समय हो कि बस यात्रा समय हो कि कौन सी फिल्म हॉल को देखापी जाऊँ जो भी क्राउड अधिका अच्छा से फेर समय आम निज हाथ को परिष्कार निजे परिष्कार रहा सहित
सचेतन रहा कि भाव एभरी संक्रामक रोग दूरे रहा ना गोटे छोट विरती विरती पर कार्यक्रम जारी रहा विरति पर पुणे स्वागत आज हेल्थ लाइन कार्यक्रम को हेल्थ लाइन कार्यक्रम आज विषय वस्तु स्वाइन फ्लू सर ये आउ गोटे गुरुत्वपूर्ण प्रश्न आसुची स्वाइन फ्लू पवन एवं पानी आर गोटे मुख्य रोची जो थे कि स्वाइन फ्लू संक्रामक व्यापार संभावना अधिका थाए आ प्रति आम कमी सचेतन होगा पड़ो पवन आउ पानी साधारण समस्त लोकंर तो पानी आउ पवन हूँ मुख्य एठू कि आम सचेतन हो पार वायुमंडल पवन द्वारा ही प्रायत पवन जो कौट पवन दौर आटमोसफियर अच्छी भूताणु बुलूं तेल जदि से वायुमंडल भितर कौन से संक्रामक व्यक्ति था जहाँ कहली ताखे छ फुट भितर जदि किए थाए हबार संभावना जो जो मैंने कि इम्यूनिटी प्रतिरोध शक्ति बेस ना से संभावना बहुत अधिक तेणु किसी सतर्कता मुझे पदक्षेप जहाँ मुझे जब आप जान ना जे किए कौन हो बेटर होते दूर संभव कम जावा क्राउड को गला बेले जदि सीजन रे जत बेले कि हमर आशंका बेसी होची जे H1N1 बा स्वाइन फ्लू बेसी अछि बेटर होची गोटे मास्क व्यवहार करन त खूब भलो क्राउड को गला बेले को कुछटे मास्क मुह जदि मास्क नाही रुमाल को रुमाल में उठे व्यवहार करे खूब भलो सेटा करबा आ सचेतन रहबा गोहाळी को जीवा नाही कासु थुवा लोक उठो दूरै रहबा एटा होची प्रधान लक्षण स्टेप्स आम ना पड़े पदक्षेप नाक पड़ो ये सर जो जन को स्वाइन फ्लू हो जहाँ तो आप पूर्व कहते सब लक्षण थाए से प्रथम गोटे टेस्ट कराए जे स्वाइन फ्लू अच्छी कि ना से टेस्ट टी कौन और से टेस्ट टी किभली कराए एक्चुअली जेहेतु बर्तमान व्यापी चारिआड़े आमको आशंका करुच्चे जहाँ को थंडा काश हो ज्वर हो ताको स्वाइन फ्लू होबार चांस मध्ये सेटा अछि जदिओ स्वाइन फ्लू गोटे साधारण गोटे इनफ्लुएंजा रोग साधारण इनफ्लुएंजा ठीक भिन्न तथापि लोक मैंने आतंकित होवार कारण ना कहीं जदिबा जन को स्वाइन फ्लू बाहर पॉजिटिव बाहर से 95% केस ऑटोमेटिकली भल होता है आम तो जापर ना जे ऑटोमेटिक भल हम कि ना तेणु जदि क्या ज्वर 4-5 दिन रहा 100-102 टेम्परेचर रहा काश है मुंड बिंधिला बांति फांति लगला झाड़ा बारंबार है पेट बिंधिला ताहले जदि आम भावचे जे आमको स्वाइन फ्लू हो पारे ताको परीक्षा करी कन्फर्म करार व्यवस्था अच्छी एक्चुअली नाकरु किंबा तंटीरु थ्रोट स्वाब जाओ कहते नहींक्री निकटवर्ती परीक्षागार आम अच्छी कैपिटल हॉस्पिटल अच्छी RMRC गोटे अच्छी जगह आम रीजनल रिसर्च लैबोरेटरी भुवनेश्वर चंद्रशेखरपुर से सुविधा अच्छी आउ के प्राइवेट हॉस्पिटल अच्छे आप जो जगह परीक्षा कराई जापर जो आप को हेची कि नहीं पॉजिटिव कि नहीं आप जानपर से प्रतिरोध करने जो टीकाकरण व्यवस्था अच्छी ना नहीं डेफिनेटली अच्छी एटा जो 2009 प्रथम है मेक्सिको है अमेरिका से समय अमेरिकन वाला टीका बाहर करते गोटे प्रतिषेधक टीका अच्छी दु प्रकार टीका अच्छी आम ओडिशा भारत में गोटे प्रकार टीका मिलू से टीका वैक्सीन ने स्वाइन फ्लू होबार चान्स प्राय 60% 60% कमी जाए तेणु समस्ते कौमा नवा उचित जहाँ मुझे कहली जो मानक हबार अधिक आशंका अधिक अच्छी से माने नबा उचित ये टीका जो पांच वर्ष जो माने बयस पांच वर्ष कम 50 ऊर्ध डायबिटीज HIV प्रेग्नेंट वोमेन पारामेडिकल किडनी पेसेंट आउ जो माने मेडिकल काम कर बेसी पारामेडिकल नर्स स्टाफ डॉक्टर से माने मध्ये वल्नरेबल ए माने सब एक्चुअली नबार उचित माने जो मानक 8 वर्ष ऊर्ध से माने गोटे 1 डोज नेबे जो माने 8 वर्ष कम दुई डोज ने गोटे मस अंतर लिक्विड इंजेक्शन इंजेक्शन मसल दि जाए गोटे इंजेक्शन वन शॉट कहा जाए गोटे इंजेक्शन ने 10 वर्ष ऊर्ध दैट इज एफिशिएंट टू प्रोड्यूस इम्यूनिटी सर टीकाकरण जो सर कहले बर्तमान 60% होबार संभावना कम अच्छी तेज आउ कहीं 100% कहीं तो रिसर्च चली अब्जर्वेशन के देखा जाए जे 60% लोक देह हूँ या तेनाली 60% किसी कम कथा नुहे तो पुणी कहीं नौ कौन हो तार बहुत कारण अच्छी रिसर्च चली एक्जाक्टली जमापड़े कि जेहतु 60 आम नियम हो 60% 50% अधिक इफेक्टिव से आम भावचा एफिसीयंट समस्त ना उचित
डब्ल्यूएचओ मध्ये वार्न हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन एटा सेया तंको अलाउ करे जे ए माने से जेहेतु एटा 60% इफेक्ट याको समस्त नबा उचित जो माने वल्नरेबल बा जांको हबार आशंका आछि जा मु कहिले से माने समस्त याको नबा उचित को पीरियड रे जो पीरियड देखा गलाने जे ऑलरेडी आशंका रहै छि के जनक व्यापी गलाने स्वाइन फ्लू यूजुअली वारंटी नै के कि जो माने वारंटी जा कहिले ए जो ग्रुपटा जो माने वल्नरेबल ग्रुप एटलीस्ट ग्रुप से माने जदि डिले हे गला जना पड़ला नहीं से मानक यूजुअल बेबेले कोन है निमोनिया हे जे आज्ञा किबा ब्रोंकाइटिस हे जे एमिते सिवियर निमोनिया हे जे त बेबेले भेंट आईसीयू रे रखियो पड़े से सब शॉक भी हे जे ए सब क्षेत्र रे अति लेट केस रे सम किछ करा जाय पारे किंतु साइन फ्लू रे साधारण साइन फ्लू रे मरिबार आशंका कम बहुत कम कहा कहली 90-95% रिकवरी फुली करंत जो मृत्युकर वरण करथुवा संख्या माने जो कारण होउची सेमन को किछ प्रीवियसली कोनोसे डिजीज थाय जदि थाय थिबो सेथि पई होउची किंबा जहार इम्यूनिटी बा रोग प्रतिरोधक शक्ति कम थिबो तांको बदे सामना किंबा जहार बेले बेले डायग्नोसिस डिले हे जाउची जणा पडुनी तांको बदे के जणा बदे यूजुअली जहाँ रोग प्रतिरोधक शक्ति कम थी ये जो एटरिस्क ग्रुप मुझे कहली से मानते ठीक समय चिकित्सा करना जाए भितर अधिक जन मृत्यु हर चान्स अच्छे से बिफोर जोटा कहले साइन फ्लू हवा सठिक समय जानवा एवं सठिक समय तार उपचार करवा परीक्षा एवं डाक्टर परामर्श नवा ये समय भितर जो गैप रोची मनकर धरनियंतु जने डॉक्टर जानी पारुनांती बा स्वाइन फ्लू रो टेस्ट हेइनी से समय पूर्वर ताकू कोन करबा दरकार एक्चुअली स्वाइन फ्लू जदी काहाको अटैक कला सेटा तार तक कोनते आमे कहू इनक्यूबेशन पीरियड सर स्वाइन फ्लू तो अटैक करबो एटा त आमे जानी परबे केतो अटैक करबो जानी परबा नाही आमे ठंडा कास सेठु आमे धरि नबा कि सेठु भलबा जे स्वाइन फ्लू रो आशंका आछि आमे इमीडिएटली जने अभिज्ञ डाक्टर पाखू जाईकरी तार परामर्श नबाटा उचित जोठी ज्वर देहरे 4 दिन रु एभव हेउची सेठी आमे अभिज्ञ डॉक्टर पाखु जाई साइन फ्लू रो टेस्ट करिबा निहाती आवश्यक सर आउ परवर्ती प्रश्न सर आछि कि जो साइन फ्लू जोटा सर कहिले कि जो मानकर ह्यूमिडिटी कम आसुची देन कम आसुची तापरे जो मने पेशेंट अछंती से किडनी पेशेंट अछंती से डायबिटीज पेशेंट किन हार्ट पेशेंट अछंती सेमानो को एई क्षेत्र रे साइन फ्लू को अवॉइड करिबे केते सेमानो कोन करे साइन फ्लू टीका नबा निहाती इम्पोर्टेंट जरूरी सेमाने नहीं जीवा उचित जो मानक हबार चान्स अधिका से माने ए जो स्वाइन फ्लू सीजन रे जोटा बतन जना पड़ले आसी बोली समस्त टीका नबा उचित एवं सरकार मध्ये देखरे पदक्षेप ग्रहण करा उचित से समस्त टीका नेबे से मानक अधिकार अछि से मध्ये जाई टीका डिमांड करबे टीका नहले मध्ये किनि पारिबे किनि किनि नै जीवा उचित डाक्टर रा परामर्श अनुसार सर ये जो साइन फ्लू एबे जो बर्तमान ओडिसा रे देखा दोची आपण से विभाग रो डाक्टर अछती एटा कोनो एमती रहिबो ना आरो गोटे समय लिमिटेशन पीरियड अछि जे एई पीरियड पर्यंत साइन फ्लू होबार बा संक्रामक होबार समय अछि तापरे होय तो एटा कमी जिवो वायरस रे गोटे सो लाइफ साइकिल थाए एटा केबे रहिबो नै मैक्सिमम मासे कि डेढ़ मास भितरे इट विल अगेन डिक्लाइन आरो टे फेज अछि ऊपर गुजा फेज अछि तळुका से फेज अछि ऑटोमेटिकली सेटा तळुको आसिबो एंड आम साज के ठीक भाव डाक्तर परामर्श ग्रहण करवा निजी को जतदूर संभव प्रतिरोध करवा दरकार स्थल टीका ना ये सब आहरी जल्दी ये भाईरस लिमिटेड सेल्फ लिमिटेड मैं निजी निजे नष्ट करद अटोमेटिकली चल जाए निश्चित भाव में यहाँ आम उपर निर्भर करुच्चे आम बर्तमान जहाँ देखा दे साइन फ्लू ताकु किभली आमे प्रतिरोध करिपरिबा आम उपरे निर्भर करुची आम सचेतनता उपरे निर्भर करुची साइन फ्लू को प्रतिरोध करिबारे एबे नबा गोटे छोट विरती विरती परे कार्यक्रम जारी रहे विरति पर पुणे स्वागत आज हेल्थ लाइन कार्यक्रम को आज विषय वस्तु स्वाइन फ्लू बर्तमान जो जन को स्वाइन फ्लू रोग हो क्षेत्र में कौन कौन सब ट्रीटमेंट तार अच्छी आम जहाँ आप सब जो ट्रीटमेंट नियम हूँ जदि ट्रीटमेंटा 48 hours भितर आरंभ हो गला इट विल बी मोस्ट इफेक्टिव बहुत इफेक्टिव प्राय बहुत केस बहुत कम ही मानते तार मैं क्विकली भल हो तेणु से संभव हो तथापि 3-4 दिन पर आरंभ कले देखा जाटा कम करुच्चे तेणु एथपाई गोटे औषध अच्छे समस्ते भी जानते हैं अलरेडी प्रचार बहुत प्रचार होमर जोटा मिलूँ ये ना हूँ ओसेलटामिविर आम टामिफ्लू बोली कहूँ ये टामिफ्लू बाटिका जदि आम जाणीगले आमको स्वाइन फ्लू हो
यदि जेते जल्दी संभव से क्विकली आरंभ करा जीवो ताहले एटा सकाळ तबे सेति किछ बयस सीमा न थाय टाइमफ्लू रा बयस सीमा किछ नै छोटो पिला ठो बुद्ध सब समान समान सकाळ गोटे रात्रि गोटे 5 वर्ष छोटो को हम आधा डोज दबा 5 वर्ष ऊपर को फुल डोज सकाळ गोटे रात्रि गोटे 5 दिन देले एटा प्राय बहु केस रे वायरस को मार दोछ ता संग संग हम अन्य अनुसंगिक ट्रीटमेंट जथा जहा ज्वर होची ताको ज्वर पे पारास्टामोल दबा जहाँ को पानी प्रचुर पीवा बिंधा बिंधी हेल्ला बिंधा पेन किलर नवा पेन किलर ए नहीं हेब डेंगू रे कौन नहीं हेनी क्योंकि आधे पेन किलर नहीं पार और सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट जहाँ कहते भल खियापिया जदूर संभव खाया को इच्छा होनी कि खाया पड़े टी निजी को ठीक भाव न खाइले असुविधा तेणु आदर ओराल फ्लुइड हो कि जूस हो कि तरल खाद्य हो जो प्रथम प्रथम आरंभ है से सब ठीक भाव में खावा पीवा पड़ो पा प्रचुर पीवाक पड़ो निजक खुशी रखा पड़ो या सहित ये औषध टाइमफुल मेडिसीन ने नाक पड़ो जब जनकर पॉजिटिव आसला पॉजिटिव सर मोर शेष प्रश्न आपको जहाँ को थे स्वाइन फ्लू रोग अफेक्ट करुच्ची भविष्य में आउ थे स्वाइन फ्लू हमारे संभावना अच्छी कि अच्छी हो पाए कारण स्वाइन फ्लू कौन विभिन्न आजिकल विभिन्न प्रकार बाहर स्वाइन फ्लू जो इनफ्लुएंजा भाइरस आम जो एवं जो ना हूँ H1N1 आज आज कत गुड़ी सब टाइप्स अच्छे हूँ इनफ्लुएंजा ए बी सी तीन टा अच्छी H1N1 H2N1 H3N1 ओडिशा बर्तमान H1N1 ही होती आम कही पारे ना H2N1 आसब ना कत आसे आउ थे कही पारे कहीबन कितु भैक्सीन ने यूजुआली तीन वर्ष पर्यंत आमको प्राय हुए ना से H1N1 हम नहीं H2N1 हो पारे तो बोध हुए कि कम रोग सीभीयर हम कि पारे तेज सर आप कह कथा जे कि समस्ते जो भाव में बर्तमान स्वाइन फ्लू देखा जामको टीकाकरण करवा आवश्यक टीकाकरण निहाती जरूरी आमको जब स्वाइन फ्लू कबल रक्षा करा पड़ो जहाँ मुझे कहली जो उपाय बतैली से अनुसार जी सन्देह कर जी मत स्वाइन फ्लू होषध खाइब तार पाख कम पाखर जो रोचान से टीकाकरण निहाती जरूरी से समस्त नाक बाध्य जदि जनक घरे क्या स्वाइन फ्लू हो जना पड़ा सी तो औषध खाइब तार आखपाखे प्राय 100-200 रेडियस भितर जो रे जो चाहिए से समस्त टीका ना निहाती जरूरी निश्चित भाव में आज जहाँ विषय वस्तु थी जे स्वाइन फ्लू जो वर्तमान जो भाव में एक ये संक्रामक रोग धीरे धीरे ओडिशा सबुआड़े व्यापार लगी आमको सचेतन होगा पड़ो आर टीकाकरण करिबा निहाती आवश्यक जो माने को बयस 5 वर्ष कम अच्छी से नहीं पारे एवं 50 वर्ष ऊर्ध से नहीं पारे समस्ते ये टीकाकरण सामिल होगा दरकार समस्ते टीकाकरण नहीं निजक सचेतन रहा दरकार कि भाव में स्वाइन फ्लू ठार दूरे रहा दर्शक बंधु यही आलोचन आपण निजर मतामत डॉक्टर को सहित आलोचना करें परामर्श नहीं पारे आज कार्यक्रम एट रखा नमस्कार।